हे गाइस, तो जिन्होंने भी CSIR इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी रिसर्च का एग्ज़ाम दिया था, उनका रिज़ल्ट आ चुका है। तो आप जाइए और जाकर अपना रिज़ल्ट डाउनलोड कीजिए। अगर आप रिज़ल्ट किसी कारणवश नहीं डाउनलोड कर पा रहे हैं या कैसे डाउनलोड करना है या किसी भी तरह का अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ हमें बताइए। हम अपने आप को भाग्यशाली समझेंगे आपका कोई भी प्रॉब्लम अगर सॉल्व कर पाए तो। थैंक यू सो मच। गो एंड डाउनलोड योर रिजल्ट फर्स्ट ऑफ ऑल। और जिनका हो गया उनको कॉन्ग्रेचुलेसन और नेक्स्ट स्टेज। थैंक यू सो मच।